आपने कभी सोचा है कि जिस एरोप्लेन के विंडो के लिए आप एक्स्ट्रा पैसा देते हो, क्या ये बंदूक की गोली से आपको बचा सकती है? एक सर्वे के अनुसार एरोप्लेन के ग्लास को एक साथ रखा गया और उसमें 3 mm की गोली मारी गई, तो एरोप्लेन के पहले ग्लास को पार करते हुए गोली दूसरे ग्लास में जाकर फंस गई। लेकिन फिर से 9 mm की गोली मारी गई तो गोली 5 ग्लास को पार करते हुए छठे ग्लास में जाकर फंस गई। लेकिन जब डिफेंस में यूज होने वाली बंदूक से गोली मारी गई तो गोली एरोप्लेन के सभी 12 ग्लासेस को पार करते हुए गोली आगे चले गई। इस सर्वे के अनुसार ये आसानी से कहा जा सकता है कि एरोप्लेन की विंडो आपकी जान नहीं बचा सकती है।